हेलो माय डियर्स। मैं ऐसा करता हूं कि आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, व्यस्त होंगे। तो आज मैं बताने वाला हूं सबसे चर्चित मशीन के बारे में, वेंटिलेटर मशीन। ये मशीन आईसीयू में सबसे अधिक यूज होता है, जिसका मेन काम होता है पेशेंट को फोर्सफुली रेस्पिरेशन देना, यानी कि इंस्पायरेट कराएगा सांस और फिर सांस को बाहर निकालेगा पेशेंट के अंदर से, जो पेशेंट सांस लेने में सक्षम नहीं हो पाता है। तो इसमें क्या होता है, लोग बहुत ठगे जाते हैं। कारण क्या कि कोई पेशेंट अगर आईसीयू में या ओटी में डेड भी कर चुका है, तो वो पेशेंट को फोर्सफुली रेस्पिरेशन दे करके, सांस दे करके उसके चेस्ट को एक्सपेंड और डिफ्लेट कराते रहता है। तो लोग देखने के बाद समझ में आता नहीं, भाई ये सांस ले रहा है, इसका मतलब वो जीवित है। तो लोग इसमें ठगे जाते हैं। तो इसके बारे में बताने जा रहा हूं आज की ये वेंटिलेटर मशीन किस तरह से काम करती है और ये क्या है। जैसा कि आपको मालूम है कि जो पेशेंट सांस नहीं ले पाता हो, जिस पेशेंट को जनरल एनेस्थीसिया दे करके पेशेंट का पूरा फुल बॉडी को अनकॉन्शियस कर दिया हो, उस पेशेंट को हम वेंटिलेटर मशीन को लगाते हैं, जिससे कि वो पेशेंट सांस प्रॉपर तरीके से ले सके, छोड़ सके। वेंटिलेटर मशीन को जोड़ने के पहले पेशेंट को बेहोश करना पड़ता है, और बेहोश करने के बाद उसे फिर हम लोग एक लारिंगोस्कोप के सहारे, ये एक मशीन होता है एक तरह का, जो आपको फिगर पे दिखाई पड़ रहा होगा, इसमें लाइट भी होता है और एक ब्लेड इसका आगे लगा होता है। तो उसके माध्यम से हम इपीग्लोटिस को माउथ ऑल कैविटी के द्वारा इपीग्लोटिस को दबा करके और अंदर का जो लारिंग्स होता है उसको देखने काम करते हैं। लारिंग्स जो दिख रहा होगा आपको खुला हुआ होता है, उसी लारिंग्स में ईटी ट्यूब, इंडोट्रैकियल ट्यूब बोलते हैं, अलग अलग साइज का, जो हम उसमें इंसर्ट करते हैं ट्रैकिया के अंदर में। जैसे ही इंसर्ट होता है तो हम क्या करते हैं, उस ट्रैकिया के अंदर में इंडोट्रैकियल ट्यूब को, उसमें एक विशेष प्रकार का बैलून होता है, जो बैलून ट्रैकिया के अंदर में जाने के बाद हम लोग फुला देते हैं, इन्फ्लेट करते हैं, ताकि वो ट्रैकिया में स्टेबल रहे एक जगह पर। ठीक है। तो जैसे ही आप बैलून को लगाते हैं, उसके बाद फिर हम चेक करते हैं पहले कि वो ईटी ट्यूब इसोफेगस में गया है या आपका रेस्पिरेटरी ट्रैक इन ट्रैकिया में गया है। उसको चेक करने के लिए हम लोग अम्बू बैग का उपयोग करते हैं और स्टेथोस्कोप का प्रयोग करते हैं। जैसे ही आप उसको कंप्रेस करेंगे अम्बू बैग को, वैसे ही उसका चेस्ट एक्सपेंड करेगा। जैसे आप इसको छोड़ेंगे वैसे चेस्ट का एयर निकल जाएगा। तो समझिए आपका ईटी ट्यूब लग चुका है। जैसे ईटी ट्यूब लगता है, उसको आप एक माइक्रोपोर के सहारे या तो एडहेसिव टेप के सहारे आप उसको पूरा पूरी बाहर में उसको फिक्स कर दीजिए, और फिर उससे हम लोग वेंटिलेटर ट्यूब जो ब्रीदिंग सर्किट होता है उससे कनेक्ट कर देते हैं। अब वेंटिलेटर मशीन क्या काम करेगा, जैसे आपको मालूम है कि नॉर्मल इंसान सांस ऑक्सीजन लेता है फिर सांस छोड़ता है, जो हमारी एल्विलाई में जाकर के गैस का एक्सचेंज होता है। तो आपकी जो ब्लड है वो दो तरह का होता है, एक डीऑक्सीनेटेड और एक ऑक्सीजनेटेड। डीऑक्सीनेटेड का मतलब होता है वैसा ब्लड जिसमें CO2 की मात्रा अधिक हो, और ऑक्सीजनेटेड का मतलब होता है वैसा ब्लड जिसमें ऑक्सीजन की मात्रा अधिक हो। आपके बॉडी को जीवित रहने के लिए ग्लूकोज और ऑक्सीजन की सख्त जरूरत है। अगर इसकी कमी हुई तो आपका बॉडी वीकेंड पड़ जाएगा। इसलिए हमारा बॉडी ऑक्सीजन रिसीव करता है एनवायरनमेंट से नॉर्मल अवस्था में, और फिर लंग्स के माध्यम से वो एल्विलाई में जाता है, और एल्विलाई में फिर गैस का एक्सचेंज होकर के हमारी एल्विलाई का गैस जो O2 है वो ब्लड में चला गया, और ब्लड का जो CO2 है वो हमारा एल्विलाई में चला आया, और फिर वो रेस्पिरेटरी ट्रैक के माध्यम से वो हमारे नाक से या मुंह से बाहर आ जाता है। तो वही काम से हमारा वेंटिलेटर मशीन भी करता है। उसमें अलग अलग सेटिंग होता है। सेटिंग करने के बाद क्या करना होता है, पेशेंट को फोर्सफुली वह सांस को अंदर ढकेलता है लंग्स में, जिससे कि लंग्स एक्सपेंड होता है और ब्लड सर्कुलेशन तक आपका गैस पहुंचता है, और फिर वो आपका पूरे बॉडी में सर्कुलेट करता है। जब आपका गैस अंदर में जब CO2 बढ़ता है तो वह जमा होते होते फिर वो एल्विलाई में आता है, और फिर एल्विलाई से वो निकलते हुए वह फिर उसको जबरदस्ती फोर्सफुली उसको सक्शनिंग करके वेंटिलेटर मशीन उसको बाहर निकाल देता है। इसमें ठगाना कभी नहीं है। आईसीयू में कभी भी जाइए तो आपको चेक करना है पहले उसका ECG क्या है। कोई भी पेशेंट डेड करता है, डेड करने के बाद क्या करता है, उसको वेंटिलेटर पर रखा जाता है ताकि पेशेंट को बरगला सके हम। ठीक है। तो पेशेंट का एक्टिविटी जैसे गड़बड़ होता है तो उसका पहले पेशेंट के अटेंडेंट को इन्फॉर्म करता है, भाई देखिए आपका पेशेंट मरने वाला है, और वहां पेशेंट मर गया है। उसको दिखाता क्या चीज है कि भाई आपका जो देखिए चेस्ट आपका जो है गैस आपका ले रहा है, सांस छोड़ रहा है, ले रहा है, सांस छोड़ रहा है, ले रहा है, छोड़ रहा है, ले रहा है। तो वो चीज देखता है, जो नॉर्मल लोग पढ़ा लिखा नहीं है वो देख करके समझ आता नहीं, भाई चलो सांस ले रहा है इसका मतलब पेशेंट जिंदा है। लेकिन उस चीज को चेक नहीं करना, आपको देखना है कि उसका बॉडी का कलर कैसा हुआ, बॉडी ठंडा तो नहीं पड़ गया, उसका जो आंख का जो प्यूपिल होता है वो डायलेट तो नहीं कर गया कहीं, उसका ECG का ग्राफ सही चल रहा है कि नहीं चल रहा है, उसका SpO2 का लेवल कितना दिख रहा है, उसका पल्स रेट धड़क रहा है कि नहीं, उसका हार्ट पे देखिए
छू करके वहां पर कि आपको कान रख करके उसका हार्ट बीट कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो इस तरह से आप मरे हुए लोगों को आसानी से पकड़ सकते हैं। तो वेंटिलेटर पे क्या करता है, लोगों को ठगी करता है, जिंदा रख लिया और जब हुआ उसको 24 घंटा 22 घंटा हुआ तो बोल दिया भाई कि देखो अब हमसे नहीं बच पाया, हमने पहले ही कहा था ना कि पेशेंट नहीं बचने वाला है, लेकिन फिर भी प्रयास किए हमने, नहीं बचा, लेकिन वो पेशेंट पहले मर चुका है। उसमें लाख 2 लाख रुपए का चार्ज भी कर देता है, दवा वगैरह बहुत सारा मंगवा लेता है। तो इस ठगी से बचना है, क्योंकि वेंटिलेटर मशीन ये इसमें कोई शक नहीं है कि ये हम लोग को जीवन दायिनी है, जीवन बचाने का काम करता है। जैसे काम ओटी में भी होता है, जब पेशेंट को एनेस्थीसिया देते हैं तो पेशेंट का पूरा फुल बॉडी अनकॉन्शियस हो जाता है, तो उस समय हम रेस्पिरेट नहीं कर पाते, सांस ले नहीं पाते हैं, हमारी सांस पे कंट्रोल होता नहीं है। तो उस चीज से बचाव करने के लिए हम वेंटिलेटर मशीन को कनेक्ट करते हैं जस्ट एनेस्थीसिया देने के बाद, ताकि वह पेशेंट के बॉडी में सर्जरी के समय सांस वह ले सके, छोड़ सके, ले सके, छोड़ सके फोर्सफुली। नॉर्मल अवस्था में जब सांस हम तभी तक देंगे जब तक कि पेशेंट अपने से सांस लेने लायक ना हो जाए। नॉर्मल जो ऑक्सीजन लेवल बॉडी में होता है वो 90 से 100% तक होता है। अगर 90 से कम हो जाए 80 के बीच में तो आपको फेस मास्क द्वारा ऑक्सीजन सप्लाई देना होता है। अगर 80 से कम हो जाए तो आपको वेंटिलेटर मशीन से जरूर रूप से कनेक्ट करना चाहिए, ताकि वह पेशेंट सांस ले सके और उसको कोई दिक्कत ना हो। तो आज हमने बताया है आपको वेंटिलेटर मशीन के बारे में, इसके विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। इसके अगले वीडियो और भी बनाएंगे, हम लाइव चला करके दिखाएंगे कि कैसे चलता है। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो, जानकारी अच्छी लगी हो, समझ में आई हो, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इसको और दूर तक फैलाइए, ताकि लोग इसको ठगी से बच जाए। तो शेयर करते रहिए। फिलहाल आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो। बहुत बहुत धन्यवाद।